إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین آج شوال کے اس مہینے کا یہ پہلا جمعہ ہے. ابھی رمضان کا مہینہ گزرا ہے, جس رمضان کے مہینے میں اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے آپ تمام احباب نے, آپ تمام خواتین نے اللہ تعالی کے لیے عبادتیں کی, روزے رکھے, تلاوت کی, قیام کیا اور مسکینوں کو, غریبوں کو کھانے کھلائے اور بھی صدقہ و خیرات آپ نے اس مہینے میں بہت سارے صدقہ و خیرات کیے. بہت سے روزے داروں کو آپ نے افطار کرایا. اس طرح کی بہت ساری نیکیاں ہیں جو کہ آپ رمضان کے اس مہینے میں کرتے رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کی عبادات کو قبول فرمائے اور کل قیامت کے دن جب لوگوں کے لیے بڑی پریشانی کا دن ہوگا اور اعمال تولے جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی ان تمام نیکیوں کو اتنا وزنی کر دے, اتنا وزنی کر دے کہ یہ سیئات پر غالب آ جائے. تو یہ بات تھی رمضان کے مہینے میں. الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ سب لوگوں نے جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کی, اللہ کے لیے یہ سارے کام کیے. یہی مسجد ہے, اس مسجد کو ہم دیکھتے رہے کہ کس طریقے سے یہ مسجد پوری بھر جایا کرتی تھی. اور رمضان کے مہینے میں تراویح کی نماز کے لیے, جو ایک سنت نماز ہے, اس نماز کے لیے بھی دیکھا کہ یہ مسجد جو ہے پوری بھر جایا کرتی تھی. بڑا اہتمام کیا ہم نے. اب آج کے اس خطبے میں ہم آپ کے سامنے فرض روزوں کے علاوہ جو سنت روزے ہیں, اس کے علاوہ جو نفلی روزے ہیں, اسی طریقے سے جو نفلی عبادات ہیں, فرض عبادات کے علاوہ سنت اور نفلی عبادات ہماری زندگی میں ان کا اہتمام ہمیشہ رہنا چاہیے اور ہمیں اس کا اہتمام کرنا چاہیے. اس کے تعلق سے چند باتیں آج کے اس خطبے میں انشاءاللہ بیان کریں گے. سب سے پہلی بات, آپ جانتے ہیں کہ شوال کا یہ مہینہ ہے. ہر سال یہ بات ذکر کی جاتی ہے لیکن یاد دلانے کے لیے صرف یہ بات آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یاد دلا دوں ایک مرتبہ کہ شوال کے اس مہینے میں بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کے مطابق چھ روزے رکھنے کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے سامنے تاکید کی ہے اور اس کی اہمیت اور اس کی فضیلت بیان کی.
तो आपने इरशाद फरमाया कि मन साम रमज़ान थुम्मा अतबअहु सित्तम मिन शव्वाल कान कमन साम अद्दहर, कि जिस शख्स ने रमज़ान के महीने के रोज़े रखे, जिस शख्स ने भी रमज़ान के महीने का रोज़ा रखा, थुम्मा अतबअहु सित्तम मिन शव्वाल, फिर रमज़ान के इन रोज़ों के बाद छः शव्वाल के रोज़े रखे, रमज़ान के बाद छः शव्वाल के रोज़े रखे, तो कान का मन साम अद्दहर, तो यूँ समझो कि उसने पूरे ज़माने का रोज़ा रख लिया। यानी अगर हर साल ऐसा करता रहा, हर साल ऐसे ही करता रहा, तो जब तक उसकी ज़िंदगी है, जमाना उसका वही उसकी ज़िंदगी है, जब तक उसकी ज़िंदगी है, तो गोया कि उसने अपनी पूरी ये ज़िंदगी रोज़े की हालत में गुजारी है, रोज़े के साथ गुजारी है। इस जो है हदीस की शरह करते हुए इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह ने ये बात लिखी है। इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह ये बात लिखते हैं इस हदीस की शरह करते हुए कि इस हदीस में जो बात जिक्र की गई है, इस हदीस में जो बात जिक्र की गई है कि गोया की पूरे ज़माने का रोज़ा रखा, उसकी हालत, उसकी हिसाब उसका ये उन्होंने बयान किया कि अगर किसी ने रमज़ान के महीने का रोज़ा रखा है, तो रमज़ान के महीने का रोज़ा मुकम्मल एक महीना रोज़ा रखा, तो यूँ समझो कि उसने 10 महीने का रोज़ा रखा। क्योंकि ये हदीस में बात आती है कि इन्नल हसनत बे अशर अम्सालिहा, कुरान में भी हदीसों में भी अल्लाह तबारक व तआला ने इस बात को बयान किया, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को बयान किया कि नेकी का जो है बदला कम से कम 10 गुना दिया जाता है, वैसे तो उससे भी बहुत ज़्यादा दिया जाता है, लेकिन ये कम से कम मिनिमम जो आप कहते हैं, यानी मिनिमम जो है उसका जो अज्र मिलता है वो 10 गुना मिलता है। तो एक महीने का रोज़ा, कम से कम ये 10 महीने का रोज़ा समझ लीजिए। तो इस तरह से रमज़ान के महीने का ये रोज़ा 10 महीने का रोज़ा हो गया, उसके बाद जब शव्वाल के महीने में 6 दिन रोज़ा रख लेता है, तो ये 6 दिन जब आप जोड़ेंगे, 10 के हिसाब से आप इसको जो है जोड़ेंगे, इसका हिसाब लगाएंगे, तो ये 60 दिन हो जाते हैं। यानी 6 दिन का रोज़ा गोया कि 60 दिन का रोज़ा रखा है, 60 डेज जो है। तो इस तरह से 60 दिन, ये 2 महीने हो गए, तो रमज़ान का रोज़ा जो 10 महीने के बराबर हुआ, फिर शव्वाल के महीने में 6 रोज़े, ये 2 महीने के बराबर हो गए, तो इस तरह से पूरे 12 महीने का गोया कि उसने रोज़ा रख लिया। तो जिसने रमज़ान के महीने का रोज़ा रखा और उसके बाद शव्वाल के महीने में 6 दिन रोज़ा रख लिया, तो यूँ समझो कि उसने पूरे साल का रोज़ा रखा। और अगर ऐसे ही वो चलता रहा, यानी हर जो है साल रमज़ान के महीने का भी रोज़ा रखे और इसी तरह से शव्वाल के 6 रोज़े भी रखे, तो ऐसे ही उसकी ज़िंदगी गुजरती गई, तो यूँ समझो कि अपनी पूरी ज़िंदगी में उसने रोज़ा रखा है। तो ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस थी शव्वाल के रोज़े के ताल्लुक से, वो बात मैंने आपके सामने पेश कर दी है। और ये जो तफसील इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र की है, उसके लिहाज से शव्वाल के महीने में ये 6 रोज़े, ये ज़रूरी नहीं है कि लगातार रखे जाए, कंटिन्यू जो है उसे मुसलसल रखा जाए, ये ज़रूरी नहीं है। क्योंकि 6 दिन रोज़ा रखने की बात है, क्योंकि जब 6 दिन रोज़ा रख लेगा तो ये 6 दिन 60 दिन के बराबर हो जाएगा नेकी के लिहाज से। तो हदीस में जो फजीलत आई है कि पूरे ज़माने का गोया की रोज़ा रखा, तो उस फजीलत के लिहाज से तो मेरे भाइयों, वो कभी भी शव्वाल के महीने में ये 6 रोज़े रखे तो उसके लिए काफ़ी है। ये ज़रूरी नहीं है जैसे बाज़ लोग कहते हैं या बाज़ लोग जिक्र करते हैं कि अगर किसी शख्स ने रमज़ान के महीने का रोज़ा रखा, तो रमज़ान के महीने के बाद ईद के दिन का रोज़ा तो हराम है, तो ईद के दिन का रोज़ा तो नहीं रख सकता, रमज़ान के महीने का रोज़ा रख लिया है
ईद के दिन का रोज़ा नहीं रखना है, वो हराम है। अब उसके बाद जो दिन है वहीं से 6 दिन कंटिन्यू करें। ये भी एक राय है बाज़ उलमा की, बाज़ अहले इल्म की, कि शव्वाल का ये रोज़ा कैसे कि रमज़ान के महीने का रोज़ा मुकम्मल हुआ उसके बाद ईद के दिन तो रोज़ा रखना हराम है इसलिए उसे छोड़ दिया, फिर जो है उसके बाद 6 दिन मुसलसल जो है वो रोज़ा रखे तब जा करके इस हदीस पर अमल होगा, मन साम रमज़ान थुम्मा अतबाहु सित्तम मिन शव्वाल कानक मन साम दहर, के जिसने रमज़ान के महीने का रोज़ा रखा और उसके बाद 6 दिन रोज़ा रखा शव्वाल में तो यूं समझो कि उसने पूरे ज़माने का रोज़ा रखा। इस हदीस की रोशनी में बाज़ लोगों ने ये बात जिक्र की है, लेकिन जैसा कि मैंने आपसे कहा ऐसा कुछ नहीं है, इस हदीस से कहीं भी इस तरह की कोई बात साबित नहीं होती, ऐसा कुछ मामला नहीं है इस हदीस में। ये शव्वाल के महीने में कभी भी 6 रोज़े रख ले तो ये उसके लिए काफ़ी हो जाएगा, और ये फजीलत जो इस हदीस में बयान की है ये फजीलत भी उनको हासिल हो जाएगी। तो ये चीज़ें हैं जो नोट करने की थी, बयान करने की थी, तो मैंने आपके सामने आपको याद दिलाने के लिए सिर्फ बयान किया है, क्योंकि ये चीज़ें पहले से भी आप जानते हैं, पहले से भी चीज़ें पता है आपको। लेकिन क्या है, शव्वाल के महीने में ये 6 रोज़े रखने से अगर आदमी को इतनी बड़ी फजीलत मिल जाती है तो उसका भी एहतमाम करना चाहिए। जब 29 दिन यानी 29 डेज या 30 डेज आदमी रमज़ान के महीने का रोज़ा रख लेता है तो उसके लिए फिर 6 दिन गैप के साथ भी 6 दिन पूरे महीने में 6 दिन रोज़ा रखना इतना मुश्किल तो नहीं, इतनी ज़्यादा परेशानी की बात तो नहीं हो सकती। ये कोई वाजिब या फ़र्ज़ नहीं है, जिनके मशगूलियात हैं, जिनके काम हैं और उनको जो है कहीं काम के लिए मशक्क़त उठानी पड़ती है, धूप में जाना पड़ता है या धूप में काम करना पड़ता है, उनके लिए रोज़ा रखना मुश्किल, तो कोई मसला नहीं है, अपने काम पर पहले तवज्जो दे। ये एक नफिल रोज़ा है, सुन्नत रोज़ा है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी फजीलत बयान की है, बस उसी हद तक है, कोई वाजिब और फ़र्ज़ नहीं है। कोई रख सकता है तो ये उसके लिए बड़ी फजीलत की बात है, अच्छी चीज़ है, ये भी रोज़ा रख ले तो बड़ी जो है उसके लिए फजीलत उसकी हासिल हो जाएगी। हमारी ख्वातीन की तरफ से भी ये सवाल आता रहता है कि जो है बाज़ अहले इल्म के फतवों की वजह से हमारी जो है ख्वातीन भी बड़ा परेशान रहती है, क्योंकि इनका तो रमज़ान के महीने का रोज़ा जो उनके जो है पीरियड में आता है, हैज़ की हालत में जो होता है, और वो रोज़ा नहीं रखती है, उनका रोज़ा रखना हराम होता है, जिसकी बाद में उन्हें कज़ा करनी होती है, तो एक औरत का 6 या 7 दिन या जो है किसी का 5 दिन भी हो सकता है, तो अगर ये रोज़ा रमज़ान में उसने नहीं रखा है तो अभी कज़ा करना बाकी है। तो बाज़ अहले इल्म के फतवों की वजह से वो परेशान रहती हैं कि पहले तो वो कज़ा करें इन तमाम रोज़ों की जो रमज़ान के महीने में हैज़ के दिनों में वो नहीं रखी हैं, क्योंकि रखना उनके लिए जायज़ नहीं था, तो पहले कज़ा करें उसके बाद फिर शव्वाल के महीने का रोज़ा रखेंगी, 6 दिन का ये रोज़ा रखेंगी, ये खामखा उनके ऊपर बोझ होता है। रमज़ान के महीने का पूरा रोज़ा ख़त्म होने के बाद जो है उसके बाद फिर शव्वाल में अगर ये 5 दिन 6 दिन 7 दिन औरतों की आदत होती है, उसके लिहाज से उनके हैज़ के दिन होते हैं, बाज के और भी ज़्यादा हो सकते हैं, तो ये जो दिन है और फिर शव्वाल का मिलाएंगे तो करीब करीब आधा महीना फिर उनको शव्वाल में भी रोज़ा रखना, तो उनके लिए खामखा में जो है उनके लिए ये परेशानी की चीज़ है। इसलिए हदीस से ऐसी कहीं कोई बात साबित नहीं होती है, वो चाहें तो शव्वाल का रोज़ा रख लें पहले, बाद में जो है इसे कज़ा कर लेंगी, अपना जो छूटा हुआ रोज़ा है, जो रमज़ान के महीने का कज़ा रोज़ा है वो बाद में भी कर सकती है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी और हम सब की माँ अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपना मामूल ये बयान करती है,
अपने बारे में ये कहती है कि हमारा जो रमजान के महीने का रोज़ा छूटा हुआ होता था, जिसकी हमें कज़ा करनी होती थी, हम शाबान के महीने में कज़ा करते थे, शाबान के महीने में कज़ा करते थे, यानी पूरा जो है साल बिल्कुल आखिरी जो महीना शाबान का महीना रमज़ान से पहले, वो जा करके उस महीने में वो कज़ा करती थी। उन्होंने कभी भी शव्वाल के महीने में कज़ा नहीं किया। जो हम ये तो नहीं कह सकते कि उन्होंने कभी शव्वाल के महीने में छह रोज़े भी नहीं रखे होंगे। इतनी बड़ी फजीलत प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते हैं, तो क्या हम ये तसव्वुर कर सकते हैं कि अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इस फजीलत पर अमल नहीं करती रही होंगी और जो है वो इसको जो है छोड़ देती रही होंगी हमेशा। ये बिल्कुल सही हदीस है कि वो कहती हैं कि हम रमज़ान के महीने के कज़ा रोज़े शाबान में रखते थे। मैं ये बात बार बार यहाँ इस मिंबर से बयान कर चुका हूँ कि जो रोज़े रमज़ान के महीने के कज़ा होते हैं तो उसको हम रमज़ान के महीने तक, फिर जो है दूसरे रमज़ान तक कभी भी रख सकते हैं। तो इसका मतलब क्या निकला कि ये लंबा टाइम है उनके लिए, यानी ये कज़ा करना अभी उनके ऊपर ज़रूरी नहीं है, उनके कज़ा करने का टाइम ये लंबा टाइम है, शाबान के महीने तक वो कज़ा कर सकती हैं। और ये जानते हैं आपकी गर्मी का मौसम है ये, उसके बाद जाड़े का मौसम भी, बरसात के बाद जाड़े का मौसम भी आता है, तो जाड़े का मौसम भी उससे पहले आएगा। जाड़े के मौसम में उनके लिए कज़ा करना बड़ा आसान हो जाता है, और जब उनके लिए ये सहूलत है कि वो कभी भी कज़ा कर सकती हैं, शाबान तक जो है कज़ा कर सकती हैं, तो वो अपने इस कज़ा रोज़े को मौखर कर सकती हैं सहूलत के लिहाज से। जब जो है सर्दी का मौसम आए तो सर्दी के मौसम में रोज़ा रखना बड़ा आसान होता है, तो उस मौसम में जो है अपने इन रोज़ों को वो कज़ा कर लेंगे। अभी ये बड़ा गर्मी का मौसम है, अभी तो शव्वाल के छः रोज़े रखना ही बहुत उनके लिए मुश्किल, रमज़ान के महीने के रोज़े भी जो है इतनी आसानी से नहीं रखे हैं लोगों ने। जो है आप समझते हैं इस चीज़ को, अच्छी तरह से जानते हैं, आपने रोज़ा रखा है रमज़ान के महीने में, और जो है इस मौसम में रखा है आपने, ये ज़रा गर्मी का मौसम, बेंगलोर में भी ये थोड़ा गर्मी का मौसम होता है और दिनों के मुकाबले में थोड़ा गर्मी का मौसम होता है, प्यास का भी एहसास होता है, मालूम होता है कि हाँ रोज़ा हैं और वाकई जो है उसका एहसास होता है। ये अच्छी चीज़ है और उस लिहाज से रोज़े रखे, अब शव्वाल के रोज़े भी किसी तरह से रख लेंगे तो अच्छी बात है। बकिया कज़ा रोज़े की जहाँ तक बात है तो उसको बाद में जब मौसम ठंडा हो जाए तो आराम से बाद में कज़ा कर लें, तो कोई मसला नहीं है। मैं ख़वातीन से ये बात जिक्र करना चाह रहा था, चूँकि ये फतवे ऐसे हैं कि जो लोगों में गर्दिश करते रहते हैं और जो है व्हाट्सएप वगैरह के जरिए से बयान होते रहते हैं, इसलिए हमने सोचा कि उनके लिए वजाहत कर दूं कि अगर वो जो है चाहे तो अपने कज़ा रोज़े बाद में रख सकती हैं, अगर उनको शव्वाल के महीने का रोज़ा रखने की ख्वाहिश है तो वो ये रोज़ा पहले रख ले, कोई हर्ज की बात नहीं है। बाज़ लोग ये जिक्र करते हैं इसमें ये उज़्र कि ये तो सिर्फ जो है एक नफली रोज़ा है, सुन्नत रोज़ा है, जो रोज़े छूटे हुए हैं वो तो फ़र्ज़ रोज़े हैं, तो फ़र्ज़ को पहले पूरा करना चाहिए बाद में इसे पूरा करना चाहिए, तो ऐसी भी कोई बात नहीं है मेरे भाई। हर वो फ़र्ज़ इबादत जिसके लिए टाइम हमारे पास होता है, लंबा टाइम होता है, तो फ़र्ज इबादत के लिए अगर टाइम है, जिसको अरबी में वक्त मुअस्सा कहा जाता है, यानी इतना टाइम है कि हम इसे बाद में भी कर सकते हैं, तो कोई हर्ज की बात नहीं होती है उस वक्त कि हम उससे पहले नफिल पढ़ लें, उससे पहले सुन्नत पढ़ लें, कोई हर्ज की बात नहीं होती है। जब हमारे पास टाइम ज़्यादा होता है और हम बाद में फ़र्ज़ अदा कर सकते हैं, हमारी ये नीयत है कि हम फ़र्ज़ अदा करेंगे, हमारी नीयत है ये, तो इसमें कोई मसला नहीं। मैं आपको उसकी मिसाल देता हूँ, एक आदमी जो है ज़ोहर की नमाज है, ज़ोहर की नमाज ये फ़र्ज़ नमाज है चार रकअत, और ज़ोहर की नमाज का वक्त शुरू हो जाता है जैसे ही सूरज ढलता है उस वक्त शुरू होता है, और उसके बाद जब तक साया एक मिसल ना हो जाए तब तक ये रहता है, तकरीबन जो है यूँ कह लीजिए कि 3.5 घंटे के करीब ये वक्त रहता है, ये इसको वक्त मुअस्सा कहते हैं, यानी इतना वक्त है कि अब जो है
हम इतने वक्त में जोहर की नमाज पढ़ सकते हैं, यह हमारे लिए जोहर की नमाज का वक्त है। अब अगर कोई शख्स, ये मैं जमात की बात नहीं कर रहा हूं, कोई शख्स जो है नमाज जोहर की नमाज जमात से नहीं पढ़ पाया, वो मस्जिद में बाद में आया, छूट गई उसकी जोहर की नमाज, उसे पढ़नी है जोहर की नमाज, नमाज तो अपनी जगह पर फर्ज है, वो तो पढ़नी है, तो अब ये कि नहीं मैं पहले जो है फर्ज पढ़ूंगा, जोहर के पहले दो रकात सुन्नत है तो मैं सुन्नत अब नहीं पढ़ सकता, ऐसा कुछ नहीं है मेरे पास। वो जोहर के पहले की दो रकात सुन्नत पढ़े, उसके बाद फिर चार रकात फर्ज पढ़े, फिर उसके बाद के जो दो रकात सुन्नत है वो पढ़े, वक्त है ये, वक्त है, वो पढ़ सकता है ना, साढ़े तीन घंटे का वक्त होता है, तो वो अभी जोहर का वक्त है, जब तक जोहर का वक्त है उसे यकीन है कि मैं दो रकात पढ़ के भी जोहर की नमाज पढ़ सकता हूं, तब जो है वो जोहर की नमाज की दो रकात सुन्नत पढ़ के फिर जोहर की नमाज अदा करेगा। ये नहीं है कि मैं पहले जो है फर्ज पढ़ूंगा अब जो है सुन्नत नहीं पहले फर्ज पढ़ूंगा, ऐसा कुछ नहीं है शरीयत के अंदर। हर वो फर्ज जिसका वक्त लंबा होता है उस वक्त तक अगर उसे अदा कर दिया जाए तो ये अदा होता है, तो उसमें फिर बीच में सुन्नत भी अदा कर सकते हैं, कोई हर्ज की बात नहीं होती। मैं जमात की बात नहीं कर रहा हूं, ये बात आप जहन में रखिएगा, जमात हो रही है तो जमात में शामिल होना जरूरी होता है, क्योंकि जमात में शामिल सिर्फ ये फर्ज नमाजी की बात नहीं है, कोई भी जमात होती है, जब मस्जिद में जमात हो रही है तो फिर जमात छोड़ के अलग से नमाज नहीं पढ़ा जा सकता, कोई भी नमाज हो अलग से नमाज नहीं पढ़ सकते, तो मस्जिद में रहते हैं जब इमाम साहब नमाज पढ़ा रहे हैं तो फिर इमाम साहब के पीछे नमाज पढ़ना उनके इक्तिदा में जरूरी होता है, चाहे आदमी वो नमाज पहले पढ़ चुका हो तब भी पढ़ना है उसको, ये याद रख लीजिएगा, ये शरीयत का ये एक अलग चीज का ताल्लुक जमात से है, यहां तक कि यानी इमाम की इमामत से होता है ना, इमाम को फॉलो करना, इसको शरीयत ने बड़ा सख्त हुक्म दिया। ये मसला भी मेरे ख्याल में आज जिक्र कर दूं तो अच्छा है, क्योंकि रमजान के महीने में वो तरावीह की नमाज के दौरान मैंने इस तरह की कुछ चीजें देखी हैं। तरावीह की नमाज वो फर्ज नमाज तो नहीं होती है, वो जमात फर्ज तो नहीं होती है, लेकिन फिर भी जब मस्जिद में तरावीह की नमाज होती रहती है तो बाज़ लोग आकर के पीछे अपना जो है नमाज शुरू कर लेते हैं, तो ये गलत है। जब भी मस्जिद में आए और मस्जिद में जमात हो रही है तो जमात में शामिल होना जरूरी हो जाता है। अगर किसी ने ऐशा की नमाज नहीं पढ़ी है अभी, तब भी जो है उसको इमाम के साथ शरीक हो जाना है नमाज में, वो जो है ईशा की नियत से जो है जमात में शरीक हो, लेकिन इमाम के साथ पढ़ना है उसे। अलग फिर से मस्जिद में आकर के जमात हो रही है तो जो जमात हो रही है उसमें शामिल हो जाना है, अलग से वो नमाज नहीं पढ़ सकता, फिर ये गुंजाइश नहीं रखी है शरीयत ने कि वो अलग नहीं, मैं पहले ये नमाज मेरी छूटी हुई है वो पढ़ूंगा, बाद में जो है ये नमाज पढ़ूंगा जो चल रही है, ऐसा कुछ नहीं है शरीयत के अंदर। एक दूसरी मिसाल आपके सामने पेश करूं, एक आदमी की जोहर की नमाज छूटी हुई थी, आया कहीं से जो है नहीं नमाज पढ़ सका, कहीं जो है रास्ते में था, पहुंचा मस्जिद में तो असर की नमाज चल रही है, तो असर की नमाज चल रही है तो अब ये सोचे नहीं मेरी तो पहली जोहर की नमाज जो है छूटी हुई है, मैं अलग से जोहर की नमाज पढ़ लूंगा फिर जो है इमाम के साथ शामिल होऊंगा, तो ये चीज नहीं है शरीयत में, उसको इमाम के साथ ही पढ़ना, चाहे वो जोहर की नियत करके इमाम के साथ पढ़े लेकिन इमाम के साथ पढ़ना है उसे। तो जब भी मस्जिद में आए इमाम साहब नमाज पढ़ा रहे हैं तो इमाम के साथ ही नमाज पढ़नी होती है, यहां तक कि अगर कोई शख्स नमाज पहले पढ़ चुका, ऐसा कभी कभी होता है हमारे साथ कि हमने असर की नमाज यहां पढ़ ली है, चार बजे असर की नमाज है, यहीं पर हमने असर की नमाज अदा कर ली है, और हम किसी और मस्जिद में गए वहां पांच बजे असर की नमाज हो रही है या सवा पांच बजे हो रही है, निकाह वगैरह रहता है तो ऐसा मसला पेश आता रहता है लोगों के सामने, तो ये मसला भी आप नोट कर लीजिए कि अगर किसी और मस्जिद में गए और वही नमाज जो हम पहले पढ़ चुके थे वही नमाज उस मस्जिद में हो रही है,
तो एक नमाज दो मर्तबा नहीं पढ़ी जा सकती। ये भी हदीस है, सही हदीस है। एक नमाज दो मर्तबा अदा नहीं की जा सकती। असर की नमाज हम पढ़ चुके हैं तो हम असर की नमाज वहां तो नहीं पढ़ सकते अब दोबारा। और ये भी जायज नहीं है कि हम जो है पीछे बैठे रह जाए और इमाम के साथ नमाज में शरीक ना हो, ये भी जायज नहीं है शरीक। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, अगर तुम पहले पढ़ चुके हो तब भी इमाम के साथ शरीक हो। जब भी मस्जिद में आए और मस्जिद में जमात चल रही है तो जमात में शरीक हो जाओ। और नियत क्या रहेगी, अब यहां असर की नियत नहीं रहेगी, बस नफिल नमाज की नियत करके लेकिन इमाम के साथ उसमें शरीक हो जाओ। तो पढ़ने वाले की वो नफिल नमाज हो जाएगी लेकिन उसको ऐसे बैठना नहीं है, जमात हो रही है तो बैठ नहीं सकते मेरे भाई। वैसे शरीक होना है इमाम के साथ, इमाम को फॉलो करना होता है। इमाम की वो अहमियत होती है मेरे भाइयों कि जब भी मस्जिद में आए हैं तो मस्जिद में याद रखिए कि इमाम को फॉलो करना होता है। इसमें एक नफ्सियाती भी बहुत बड़ा इलाज है। एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ाई, फज्र की नमाज, फज्र की नमाज पढ़ाई आपने, सलाम फेरा। सलाम फेरने के बाद पीछे देखा मस्जिद में तो दो आदमी सबसे अलग जो है बैठे हुए, क्योंकि सबसे अलग देखा आपने तो समझ गए कि इन्होंने जमात में नमाज नहीं पढ़ी। आपने उनको बुलाया कि क्या बात है, आप लोगों ने नमाज क्यों नहीं पढ़ी हमारे साथ। उन्होंने कहा कि नहीं, हम पहले अपने घर पे या जहां पे वो ठहरे हुए थे वहां पे हमने नमाज चूंकि फज्र की पढ़ ली थी और जब हम यहां आए तो जमात हो रही थी, इसलिए हम बैठे रह गए और हम जमात में शरीक नहीं हुए। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हिदायत फरमाई कि अगर कभी ऐसा हो जाए, सही हदीस है, अगर कभी ऐसा हो जाए कि तुम मस्जिद में पहुंचे हो और तुम नमाज वो पहले पढ़ चुके हो तब भी इमाम के साथ शरीक हो जाओ, वो तुम्हारी नफिल नमाज होगी। यानी नफिल नमाज की नियत से इमाम के साथ शरीक हो जाओ। कभी भी इमाम अगर नमाज पढ़ा रहा है तो पीछे कोई शख्स बगैर नमाज के ऐसे ही बैठे, ये सही नहीं है, शरीयत में इससे मना किया गया है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे रोका है। ये तो मैं आपको ये बता रहा था, असल मसला जो चल रहा था आपके सामने वो ज़िमनन जो है ये मसला भी मैंने जिक्र कर दिया कि अगर जो है इतना वक्त है जोहर की नमाज में, वक्त की बात कर रहा हूँ, जमात की नहीं बात, कि एक आदमी आया देर से आया या घर ही में है, सोया हुआ था तो देर से थोड़ी नींद खुली, देखा दो बज गया है, ढाई बज गया है, वो उठा है जो है, उठने के बाद अब जमात तो नहीं है मस्जिद में, पता है घर पे कि जमात का वक्त तो निकल चुका है, अब अकेले ही जोहर की नमाज पढ़नी है, तो ये नहीं कि अब नहीं फ़र्ज़ है तो मैं फ़र्ज़ पढ़ूंगा अब सुन्नत ख़त्म, नहीं, पहले दो रकात सुन्नत पढ़ेगा फिर चार रकात फ़र्ज़ पढ़ेगा जोहर की फिर दो रकात सुन्नत पढ़ेगा, क्योंकि अभी जोहर का वक्त है ये, तो उस जोहर की फ़र्ज भी पढ़ सकते हैं, सुन्नत भी पढ़ सकते हैं, तो सुन्नत भी पढ़ेगा और फ़र्ज भी पढ़ेगा। ये उसका जो है तरीका है, ये शरीयत में ये कहा गया। इसी तरीके से अगर कोई आदमी फज्र के वक्त में सो करके उठा है, सो करके उठते ही जो है उसे उसके सामने देखा घड़ी तो जमात का टाइम तो निकल गया, मस्जिद में जमात नहीं मिलेगी, तो जल्दी से वजू करके उसे फज्र की नमाज तो पढ़नी है, लेकिन अभी इतना वक्त है, 10 मिनट है, अभी 10 मिनट के बाद सूरज के तोलू होने की बात है। आजकल घड़ियों से लोगों को पता होता है कि सूरज इतने बजे तोलू होता है, 10 मिनट में दो रकात जो है फर्ज फज्र की सुन्नत भी पढ़ सकता है और दो रकात फर्ज भी पढ़ सकता है, तो उसे क्या करना है, दो रकात पहले सुन्नत पढ़ना है फिर दो रकात फर्ज पढ़ना है फज्र की, ये उसका तरीका होगा। हां, अगर इतना टाइम है कि सिर्फ फर्ज पढ़ सकते हैं, सुन्नत पढ़ना शुरू किया तो फर्ज का वक्त निकल जाएगा, तो उस वक्त ये फिर है कि सुन्नत नहीं, अब वो सिर्फ दो रकात फर्ज पड़ेगा। जैसे कोई शख्स वजू करके फज्र की नमाज के वक्त उठा, देर हो गई,
वजू किया, वजू करने के बाद देखा तो सिर्फ 3-4 मिनट बाकी है बस, उसके बाद सूरज के तुलू होने का टाइम। तो अब सिर्फ 2 रकात ही नमाज पढ़ सकता है, तो सिर्फ 2 रकात फर्ज पढ़ेगा। अब यहां पर जो है फर्ज का वक्त निकल जाएगा, इसलिए सुन्नत नहीं पढ़ेगा बल्कि फर्ज पढ़ेगा। ये उसकी तफसील होती है, ये उसके बारे में जो है चीजें जो है याद रखनी होती है। कभी भी याद रखिए, अगर फर्ज का वक्त इतना है कि उससे पहले हम सुन्नत भी पढ़ सकते हैं, तो फिर सुन्नत पढ़ करके फर्ज नमाज अदा करनी होती है, या कोई भी इबादत जो है सुन्नत के बाद वो फर्ज जो है इबादत अदा की जाती है। लेकिन अगर टाइम इतना है कि सिर्फ फर्ज ही कर सकते हैं, सुन्नत की गुंजाइश नहीं है, तो फर्ज पढ़ेंगे, सुन्नत उस वक्त में छोड़ देंगे। तो ये जो है रोजे के बारे में भी वही बात है। मैं खवातीन के ताल्लुक से ये बात जिक्र कर रहा था कि अगर इनके रोजे जो छूटे हुए जो वो शाबान तक कजा कर सकती हैं, तो इनके पास ये लंबा टाइम है कजा करने का शाबान तक, और शव्वाल के महीने के जो 6 रोजे हैं ये तो शव्वाल में ही रखे जा सकते हैं, ये ज़िलक़ादा और ज़िलहिज्जा और मुहर्रम सफर में नहीं रखे जा सकते। यानी शव्वाल के महीने के रोजे इसका वक्त मुतय्यन है, और इसके मुकाबले में जो फर्ज रोजा जो अब कजा करना है उनको, उसका वक्त शाबान तक है। वो शव्वाल ही में जरूरी नहीं है, वो शाबान तक है, उनके पास लंबा टाइम है उसके लिए। तो आराम से वो शव्वाल के महीने के रोजे रख लें, और बाद में जो है जो रोजे छूटे हुए हैं वो उसकी कजा कर लें। नियत ये जरूर होनी चाहिए कि मुझे इसे बाद में कजा करना है, और इंशाअल्लाह मैं जाड़े के महीने में या जाड़े के मौसम में या जब मौसम ठंडा रहेगा तो मैं इन रोजों की कजा भी कर लूंगी। कभी ये भी नहीं, बाज लोग जो है ये भी मसला पेश करते रहते हैं, क्योंकि ये फतवे वगैरह आजकल जो है लोग बहुत इंटरनेट वगैरह से निकालते रहते हैं, इसलिए ये मैं थोड़ा क्लियर करना चाहता हूं कि कभी कभी ये भी पेश करते हैं कि अगर उसने चलो शव्वाल के महीने के तो रोजे रख लिए, लेकिन क्या हुआ बाद में रमजान के छूटे हुए रोजे नहीं रखे और उसकी वफात हो गई, तब क्या होगा? ये मसला कि उसकी वफात हो गई तो क्या होगा? मेरे भाइयों, उसके पास टाइम है, टाइम है शाबान के महीने तक का। इसको नमाज से मैं मिसाल दे करके पेश करता हूं। एक आदमी जो है जोहर की नमाज की 2 रकात सुन्नत पढ़ रहा था, उसका इंतकाल हो गया, फर्ज नहीं पढ़ सका, तो क्या हो जाएगा? उसको फर्ज नमाज छोड़ने की सजा मिलेगी? हरगिज़ नहीं। उसका वक्त है, अभी उसका वक्त है। मौत तो कभी भी किसी को भी आ सकती है, उस चीज को यहां ला करके नहीं जोड़ना चाहिए। और ये चीज नहीं करनी चाहिए कि नहीं अगर बीच में मौत हो गई तो क्या? मौत तो अल्लाह ताला की तरफ से मुकद्दर है, कभी भी आ सकती है, और शरीयत में इसके लिए भी गुंजाइश रखी गई है। वो गुंजाइश क्या है? वो हदीस है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि मम्मात अलैहि सियामुन साम अनहु वलीयुहु, कि जिस शख्स का इंतकाल हो जाए और उसके ऊपर रोजा फर्ज था, यानी फर्ज रोजे की कजा थी, फर्ज रोजा था, रखना था, वाजिब रोजा था उसके ऊपर, लेकिन उसका इंतकाल हो गया, नहीं रख सका, तो उसके वली उसकी तरफ से वो रोजा रखेंगे। उसकी भी गुंजाइश है शरीयत के अंदर। फिक्हे हम्बली में चूंकि ये नहीं है कि जो वली रोजा रखेंगे, फिक्हे हनफी में भी ये नहीं है, लेकिन फिक्हे शाफी में और वही उलमाए अहले हदीस का भी मजहब रहा है, उनकी राय यही है कि अगर किसी भी शख्स का फर्ज रोजा याद रखिएगा, फर्ज रोजा जो उस पर रोजा फर्ज था और उसके पास इतनी गुंजाइश थी कि वो उसकी कजा करे, लेकिन चूंकि कजा करने की मुद्दत शाबान तक है तो उसने सोचा बाद में कजा कर लेंगे और वो नहीं कर पाया और बीच में उसका इंतकाल हो गया, तो उसके वली उसकी तरफ से वो रोजा रख लेंगे। यही हदीस है, उसके लिए सही हदीस है। कभी भी आप इसको सर्च करके देख लीजिए कि मम्मात अलैहि सियामुन सामान हो वलीयुहु, यही अल्फाज है हदीस के।
कि जिस शख्स का इंतकाल हो जाए और उसके ऊपर रोज़ा फ़र्ज था, यानी फ़र्ज रोज़े की कज़ा, ऐसे ही नज़र का रोज़ा भी फ़र्ज होता है। ये रमज़ान के रोज़े के अलावा की बात हो रही है, ये जहन में रखिएगा। तो ये अगर किसी के ऊपर रहा है फ़र्ज रोज़ा, चाहे वो रमज़ान के महीने की कज़ा की बात हो या नज़र की बात हो, तो और नहीं रख सका, लंबा टाइम है ना उसका, नहीं रख सका वो आदमी, और उससे पहले ही इंतकाल हो गया, तो उसके वली उसकी तरफ से रोज़ा रखेंगे। रमज़ान के महीने में अगर किसी का इंतकाल हो जाए, कि मिसाल जो है ये भी मसला जो है वाज़े करते हुए, तो बकिया जो है रमज़ान का वो रोज़ा नहीं रखा, तो उसके ऊपर फ़र्ज नहीं था मेरे भाई, उसका रोज़ा वो नहीं कि वली लोग जो है उसका रोज़ा रखेंगे, नहीं, वो जितने रोज़े रखे रखे, नहीं रखे तो भी कोई मसला नहीं। अगर कोई रमज़ान के महीने में बीमार है और बीमार होने की वजह से उसे रोज़े नहीं रखे और फिर उसका इंतकाल भी हो गया, बाद में अच्छा होने के बाद रोज़े की कज़ा करनी थी, उसी में इंतकाल हो गया, अच्छा ही नहीं हुआ, तो उसके ऊपर अभी रोज़ा फ़र्ज ही नहीं था मेरे भाई, ये रोज़ा रखने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि ये रोज़ा फ़र्ज नहीं है ना उसके, बीमारी की वजह से उसको छूटती और कज़ा करने का वक्त आने से पहले ही उसका इंतकाल हो गया, अच्छे होने से पहले ही इंतकाल हो गया, तो उसके ऊपर तो रोज़ा ही फ़र्ज नहीं हुआ था अभी, इसलिए उसके रोज़े की कज़ा का मसला औलिया की तरफ से, कि उसके वली उसकी तरफ से रोज़े की कज़ा वो रख ले, वैसा कुछ नहीं है, इसका कोई मसला नहीं। ये उनके लिए होता है कि जो रमज़ान के महीने में, जैसे औरतें हैं पीरियड में थीं और वो रोज़ा इसलिए उनके लिए रखना हराम था, बाद में कज़ा करने का टाइम भी मिला, शाबान तक है मौका, बाद में कज़ा करेंगे, लेकिन कज़ा करने से पहले ही वफात हो गई अगर, तो उनके वो रोज़े उनके वली उनकी तरफ से रख लेंगे, यानी वली से मुराद जो घर के बिल्कुल करीबी रिश्तेदार हैं वो उनकी तरफ से वो रोज़ा रख लेंगे। इसी तरह से अगर किसी शख्स को बीमार होने की वजह से या मुसाफिर होने की वजह से रमज़ान के महीने का कुछ रोज़ा, दो चार रोज़े, तीन रोज़े, पांच रोज़े, छह रोज़े, जितने भी हैं छूट गए थे, बाद में कज़ा करनी थी, मौका भी मिला कज़ा करने का, लेकिन उसने चूंकि शाबान तक टाइम है कज़ा करने का, बार बार मैं ये कह रहा हूँ, ये कज़ा करने का टाइम शाबान तक है, तो शाबान तक टाइम है, बाद में कज़ा करेंगे, उसने ये नीयत कर रखी थी कि बाद में कज़ा करेंगे, लेकिन बीच में उसका अचानक इंतकाल हो गया, कोई हादसा हो गया, चीज़ें होती रहती हैं, तो इसमें भी उसके ऊपर चूंकि ये कज़ा फ़र्ज है उसके ऊपर, तो उसके वली उसकी तरफ से वो रोज़ा रखेंगे। वो ये शरीयत का मेरे भाइयों हुक्म है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये बयान, ममात वालेहि सियामुन सामान हो वली हो, कि जिसका भी इंतकाल हो जाए और उसके ऊपर रोज़ा फ़र्ज था, तो उसके वली उसकी तरफ से रोज़ा रखेंगे, उनके ऊपर फिर ज़रूरी हो जाता है कि वो रोज़ा रखेंगे। तो ये चंद मसाइल थे जो रोज़े से मुतालिक थे, शव्वाल के रोज़े के बारे में फिर से आपको याद दिला दूँ, वक्त हो गया है, तो आपको याद दिलाते हुए आज का खुतबा ख़त्म करेंगे। शव्वाल के महीने के छः रोज़े, जिसकी बड़ी फजीलत है और उसके लिहाज से मुनासिब जिसका भी जैसे टाइम होता है, उसके लिहाज से पूरे महीने में गैप के साथ जिस तरह से भी मुयस्सर हो सके, जिस तरह से भी आसानी हो सके, तो ये छः रोज़े रख ले तो इसकी बड़ी फजीलत है, जिसके बारे में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि गोया कि उसने पूरे ज़माने का रोज़ा रखा है। तो ये बात थी, इसी पर आज का ये खुतबा ख़त्म करते हैं, अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला हमारी इबादत को कबूल फरमाए और हमारी इबादत में जो कमियाँ रह जाती हैं अल्लाह ताला उन सब को दरगुजर फरमाए, हमें माफ़ कर दे, हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे, और हमें अल्लाह ताला तौफीक दे कि हम इबादत को कंटिन्यूस यानी मुसलसल तसलसल के साथ अदा करते रहें। आज का खुतबा इसी पर ख़त्म करते हुए अल्लाह तबारक व ताला से अपने गुनाहों की मग़फ़िरत चाहते हैं, ये कहते हुए कि अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मोमिनीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु वल गफ़ूरुर रहीम।